हे दिस इज मलिक मोहसिन। इस वीडियो में मैं अ बिट ऑफ साइकोलॉजिकल एनालिसिस करूंगा अबाउट आवर ब्रेन, व्हाई वी गेट एडिक्टेड टू थिंग्स दैट वी डोंट लाइक, व्हाई वी डू थिंग्स दैट वी डेस्परेटली वांट अवॉइड। इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड, एक रिसर्च की गई थी 1890s में कि पर्सन इज एबल टू अंडरस्टैंड इन रिलेशन टू थिंग्स ही ऑलरेडी नोज। मीन्स अगर मैं इंसान की स्टोरी किसी एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं, इट बिकम्स फार मोर ईजी टू अंडरस्टैंड द कम्प्लेक्स इशूज। सो वी आर मोर प्रोन टू अंडरस्टैंड इन मेटाफोरिकल टर्म्स। यही हुआ है पास्ट में भी, ये नहीं कि मैंने आज डेवलप किया या रिसर्चर्स ने आज डेवलप किया। इवन गौतम बुद्ध सेड अ स्टेटमेंट, द स्टेटमेंट गोज लाइक दिस, इन डेज गॉन बाय This mind of mine used to stray wherever selfish desires or lust or pleasure would lead. Today this mind does not stray and is under the harmony of control, even as a wild elephant is controlled by the trainer. Uske baad platonic philosophy mein bhi explain kiya gaya ki how can we understand mind in a way that people will be able to understand the complexity of the mind. So he gave the example of mind like it's a chariot in which the self is the rider and it has to control the two horses, in which the left horse is your animalistic self, disobedient, jo hamari kuch nahi sunta hai, aur right horse jo hai wo obedient hai, it listens to us after we give a mere suggestion to it. Now recently Sigmund Freud, the father of psychoanalysis, usne ek metaphorical comparison draw kiya human mind in order to make it understand to the public. He said our mind is divided into three parts. The first is called id, id, jo animalistic part hai, impulsive part hai, lustful hai, jo abhi momentary pleasures mein believe karta hai. That's id. Then the second part is ego, our rational part, jo logical thinking karta hai in the form of language. This is called ego, not the ego you kind of use as to show someone is arrogant. It's the ego in terms of Freudian language, the part of the brain that has rationality. Then there is third part, super ego. It's a supernatural moral part, jo mera discussion abhi nahi hai. We will discuss this in a separate video. So, id, that's your impulsive brain, Islam isse nafs kaha gaya, and our rational self, that's ego. Ye aapas mein ऑलवेज दे आर एट ईच अदर्स थ्रूट्स, ये आपस में इनकी बनती ज़्यादा नहीं है। आप अपने आप से एक क्वेश्चन पूछो, क्या हम रैशनैलिटी और अपने डिज़ायर्स को हार्मोनाइज कर पाते हैं? नहीं। तो सिगमंड फ्रूड की जो साइको एनालिसिस है, ऑन अ टेंजेंट में एक्सप्लेन करूँगा, उसका काम ये था कि ईगो को इड के ऊपर पूरा कंट्रोल देना and to separate it from the super ego. That was the purpose of psychoanalysis. Ab masla ye hai ki jo animalistic part hamara hai, id and our rational part, inme se kaun powerful hai? Aap apne aap se question puch. Then we will go psychologically ki kaun strong hai aur kaun weak hai. Recent psychologist Jonathan Haidt ne ek example 1990s mein invent kiya hai aur create kiya hai. He gives the example of a mind like a rider on an elephant. The rider is your ego, your rational part, and the elephant is your id, that's your animalistic, the impulsive part, your nafs. A rider can give directions to elephant, right jao, left jao, seedhe jao, but it will only work, remember the point, it will only work when the elephant does not have the desires of its own. Elephant tab aapki sunega jab usko marzi hogi. In most of the times it doesn't listen to you and it doesn't owe you an explanation. Means aap elephant ko khali direction de sakte, wo obey kare ya na kare, wo uski apni marzi hai. And as a matter of fact, your ego and your id separately have intelligences, unko apni own intelligence hai. जो हमारा ईगो है, रैशनल पार्ट, उसको फ्यूचर पास्ट के बारे में टेंशन होती है कि मेरे एक्शन जो प्रेजेंट के हैं उनसे क्या फ़र्क फ्यूचर और पास्ट में पड़ता है. जो हमारा एनिमल है, दैट्स आर एलिफेंट, आवर इड, इट डजंट गिव अ डैम,
इट जस्ट नीड्स द इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन, जो हमें अभी चाहिए, मोमेंटरी डिजायर, अभी ना जो हम करते हैं. यू विल फाइंड कि एंटरटेनमेंट, मूवीज, नेटफ्लिक्स, सोशल मीडिया, ऑल फीड टू आवर एलिफेंट, आवर इम्पल्स पार्ट. इसको और कोई लैंग्वेज समझ नहीं आती है. इट इज़ इनकैपेबल ऑफ अंडरस्टैंडिंग द लैंग्वेज ऑफ फ्यूचर. कि आप इसको बोले कि आप डिले ग्रेटिफिकेशन करिए क्योंकि फ्यूचर में फ़ायदा आ सकता है. कोई स्केप्टिकल बंदा बोल सकता है कि क्यों, मैं क्यों मानूं. एक साइंटिस्ट आता है, बी एफ स्कैनर, जो बिहेवियरिस्ट था, उसने ये एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि ह्यूमंस टुगेदर स्टिमुलस कंट्रोल पे डिपेंड है. यू गिव देम समथिंग, इट विल रिएक्ट टू इट. इट इज अ स्टिमुलस कंट्रोल, एवरीथिंग, कुछ भी आप करो. हम दूसरे एनिमल्स की तरह हर कुछ स्टिमुलस के बेस पे करते हैं. हमें कुछ दिखाया जाता है, हम उसको रिएक्ट करते हैं. बट ये बिहेवियरिस्ट फिलॉसफी में एक प्रॉब्लम थी. इट डिडंट कंसिडर द स्पेशल थिंग दैट इज इन ह्यूमंस, दैट्स अवर ईगो, अवर रैशनैलिटी, दैट वी कैन थिंक ऑफ फ्यूचर एंड डिले अवर इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन फॉर द ग्रेटर गुड इन फ्यूचर. आप देखिए, एनिमल्स को ये बात समझ नहीं आएगी अगर आप उनको एक्सप्लेन भी करेंगे इन द लैंग्वेज दे अंडरस्टैंड कि आप आज ये मत करो, 10 दिन के बाद आपको बहुत सारा प्रॉफिट मिलेगा. इफ़ यू डिले दिस, दे कैन नॉट अंडरस्टैंड इट. दे आर इनकैपेबल बायोलॉजिकली एंड साइकोलॉजिकली. इट्स अ फैक्ट. इट्स यही तो जो बिहेवियरिस्ट फिलॉसफी थी, उस चोमस्की ने यही कंट्राडिक्शन की. बट द फैक्ट ऑफ द मैटर मीन्स दैट एलिफेंट कंट्रोल्स मोस्ट ऑफ आर बिहेवियर. आप देखो एंटरटेनमेंट कितने लोग देखते हैं, पॉर्नोग्राफी कितनी चलती है, मूवीज कितनी चलती. वाई योर रैशनल पार्ट ऑलवेज क्वेश्चंस कि नहीं भाई ये ठीक नहीं है, इसमें नहीं है. बट एलिफेंट को नहीं पता ठीक गलत क्या है, बस इट नीड्स ग्रेटिफिकेशन, इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन. वो भी क्यों है, ये क्वेश्चन है. एंड हाउ कम इट जस्ट गेट सेटिस्फाइड विद इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन. सेकंड बात कि अब क्या परफेक्ट रिलेशन, हाउ कैन वी डिफाइन परफेक्टली द रिलेशन बिटवीन आवर एलिफेंट दैट्स इड एंड आवर रैशनल पार्ट दैट्स ईगो. एक क्वेश्चन है आपसे, इज ईगो द वाइज बॉस और किंग और CEO ऑफ द इड, कि इसका सर्वेंट है या एडवाइजर है या सबसर्वियंट है इसका? क्वेश्चन आपसे है. आई विल आंसर कि क्यों एलिफेंट हमारा इंपल्स है. इट ओनली अंडरस्टैंड्स द लैंग्वेज ऑफ इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन एंड गिव्स लिटरली नो डैम अबाउट द फ्यूचर आउटकम्स. व्हाई डज इट हैपन एंड हाउ एंड व्हाई इज इट स्ट्रॉन्ग, जो एवोल्यूशन के बेस पे मैं एक्सप्लेन करूंगा इन अपकमिंग वीडियोस. एंड स्टे ट्यून्ड फॉर दैट.